देख सकते हो आप, मैंने 2 प्याज़ ली है, 4 से 5 हरी मिर्च ली है और ये कुछ खड़े मसाले लिए हैं। देख सकते हो आप, 2 लौंग लिए हैं, 4 से 5 ये अपनी काली मिर्च ली है, 1 इलायची ली है, कड़ी पत्ता लिया है और 1 चुटकी जीरा लिया है और अपना तो ये इनको अच्छे से ग्राइंडिंग कर लेते हैं। ये अपने एक सिगरेट यही है अपने सिगरेट मसाले। तो आप इनको इस तरीके से ग्राइंड करके एक बार ज़रूर बना कर चेक करें, बहुत बढ़िया और एक टेस्टी रेसिपी आपको लगेगी। आप एक बार ज़रूर ट्राई करें बस इस तरीके से बना के। तो ये सारी चीज़ें मैं ऐड कर देता हूँ। 1 चुटकी अपना जीरा हो गया, देख सकते हो इस तरीके से इनको सारी चीज़ों को मैंने ग्राइंडिंग कर लिया। और एक बात यहाँ पे ये है कि आपको ज़्यादा बारीक नहीं करना, थोड़ा सा मोटा रखना है। तो आप देख सकते हो मैं आ गया गैस पे, गैस का फ्लेम लो, 4 से 5 चम्मच तेल डाला है छोटी वाली चम्मच से गैस का फ्लेम। और ये आपको तब तक पकाना है, तेल को एक बार अच्छे से गरम जरूर कर लें, अच्छा धुआं छोड़ दे। सरसों का तेल यूज किया है, ये सारे मसाले मैंने यहाँ पे ऐड कर दिए। ये मैंने लिए हींग 1 चुटकी जैसी, तो हींग ज़रूर डालें आप। तो इस तरीके से ये देख सकते हैं अपना प्याज और हरी मिर्च मैंने ग्राइंडिंग कर लिया चॉपर से अच्छा बारीक। तो इस तरीके से आप चॉपर, आप चाहें तो आप हाथ से भी अच्छी बारीक कर सकते हैं। तो मैंने चॉपर से की है, फाइनली मेरे पास चॉपर था। आपके पास नहीं हो तो आप हाथों से भी बारीक इसको काट सकते हैं। तो इस तरीके से सारी चीज़ों को मैं मिक्स कर लेता हूँ, प्याज को अच्छे से पका लेता हूँ। तो ये मैंने टमाटर की प्योरी बनाई है, तो मैंने यहाँ पे लिए 3 टमाटर और बढ़िया से इसको ग्राइंड कर लिया। तो ये आप देख सकते हो मेरी रेसिपी, जो मेरी प्याज है वो अच्छी तरीके से पक चुकी है। तो इस तरीके से ढक के 2 से 5 मिनट आप पका सकते हैं, देख सकते हो आप। तो एक मेरी प्याज कितनी बढ़िया और अच्छी तरीके से पक चुकी है, देख सकते हो आप। मैं एक बार आपको पास से दिखा देता हूँ, देखो ये सारी चीज़ें मेरी अच्छे से पक चुकी हैं, एक बढ़िया अमेजिंग सा कलर। तो इसी में मैं डाल देता हूँ टमाटर प्योरी। तो इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेता हूँ मैं, देख सकते हो आप। तो इनको अच्छे से मिक्स कर लें आप, और मिक्स करके इनको 4 से 5 मिनट अच्छे से और पकाना है। तो इसी में अभी मुझे थोड़ा सा नमक ऐड करना है, तो 1 चुटकी जैसा आप नमक ऐड कर सकते हैं। तो और इसको अच्छे से मिक्स कर कर आप 4 से 5 मिनट के लिए पका सकते हैं। तो देख सकते हैं मैंने 4 से 5 मिनट के लिए पका लिया है। और बीच बीच में आपको एक देखते रहना है, गैस का फ्लेम लो रखना है, तो चिपके ना। तो देख सकते हो मेरे 4 से 5 मिनट हो गए, मैं बढ़िया तरीके से मसाले पक गए। तो इसी समय मैं इसमें डाल देता हूँ कस्तूरी लाल मिर्च, धनिया पाउडर 3 से 4 चम्मच, 1 चम्मच हल्दी और अपना ये चिंकी मसाला। ये बढ़िया मसाला है, एक बार इसको आप डाल के ज़रूर ट्राई करें। कोई भी सब्जी में यूज कर सकते हैं, हरी सब्जी में। तो देख सकते हो आप, ये मेरी लौकी है, मैंने अच्छे से इसको पका ली है। फाइनली मैं आपको बता दूं, मैंने अच्छी तरीके से इसको 1 सीटी मार के कुकर में पका ली है। तो यहाँ पर मैं इनको अच्छे से एक बार निचोड़ लेता हूँ, क्योंकि इनका जो एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए, तो टेस्ट और बढ़िया सा लगे। तो मैं इनका एक्स्ट्रा पानी निकाल लेता हूँ। पानी निकालने के बाद देख सकते हो आप, कुछ इस तरीके से आपको ये लड्डू टाइप में कर लेना है, इसका पूरा पानी निकल जाए। तो ये सारा मैंने कर लिया है यहाँ पे, देख सकते हो आप ये सारी चीज़ें। तो इस पूरा एक अच्छे से निचोड़ लिया मैंने, देख सकते हो आप अच्छी तरीके से। मैं आपको पास से दिखा देता हूँ। तो देख सकते हो आप कितना बढ़िया एक लौकी, कितना अच्छा मैजिक कलर, बढ़िया से पक चुकी है ये। और ये मैंने ली है देसी मलाई। तो ये दूध की मैंने मलाई ली है, देसी घर की है। आप चाहें तो बाज़ार वाली भी ले सकते हैं। तो मैंने ये आधी कटोरी ये ली है, और गैस का फ्लेम लो रखा है मैं। देख सकते हो आप अच्छी तरह से सारे मसाले मेरे पक चुके हैं, अच्छे से मिक्स कर लें। अब आपको मैं ये सारे मसाले पास से दिखा देता हूँ, एक बार देख कितने अच्छे से पक चुके हैं। तो इस तरीके से आपको इन सारे मसालों को पका लेना है, देख सकते हो आप। और इसमें मैं डालने जा रहा हूँ थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ी सी कस्तूरी लाल मिर्च, थोड़ा सा और अच्छा सा कलर और फ्लेवर निकलने के लिए बढ़िया से। तो इसको मैं 2 से 5 मिनट फिर पका लेता हूँ। पकाने के बाद देख सकते हो आप इस तरीके से एक अच्छा बढ़िया सा तेल छोड़ दिया है।
मेरा मसाला अच्छे से पक चुका है। तो अब मैं इसमें मलाई ऐड कर देता हूँ। तो देख सकते हो आप, मैंने मलाई ऐड कर दी। इसको अच्छे तरीके से चला चला के मिला लें, क्योंकि इसको, और गैस का फ्लेम लो रखें, क्योंकि नहीं तो इसमें फट भी सकता है ये। देख सकते हैं आप, मैंने गैस का फ्लेम लो रखा हुआ है और इसको 2 से 5 मिनट पका लेते हैं। तो मेरा देख सकते हो आप, फाइनली इसमें मैं डाल देता हूँ थोड़े से हरी धनिया के डंठल। तो इससे एक बढ़िया अच्छा सा कलर और अच्छा सा टेस्ट निकलेगा मसाले में से। तो इसको 4 से 5 मिनट ढक कर उसको पका लेता हूँ मैं, और इसी में मैं ऐड कर देता हूँ अपना ये। तो ये सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लें और 4 से 5 मिनट और अच्छे से इनको पका लें। तो इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर रहा हूँ मैं, आधी बोल जैसा। तो आपको लगे तो आप डाल सकते हो, मुझे लग रहा है। तो मैंने गैस का फ्लेम लो करके मैं 4 से 5 मिनट और पका लेता हूँ। तो देख सकते हो आप, फाइनली मेरा यहाँ पे पक चुका है। तो ये एक अच्छा सा, तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा हरा धनिया डाल दिया है, और अच्छे से देख सकते हो आप, मेरी लौकी अच्छी अच्छी तरीके से बन चुकी है, लौकी की रेसिपी। तो एक बार इस तरीके से बना के ट्राई ज़रूर करें, और आप बढ़िया टेस्टी लौकी की रेसिपी आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। देख सकते हो आप, सब्सक्राइब और मेरे चैनल को दबाना, क्योंकि मेरी अगली वीडियो आपको फटाक से बेल आइकन दबाना है।